पब्लिक स्पीक में आज हमारा विषय है नोवल कोरोना वायरस संक्रमण से बचाव और रोकथाम। आपके प्रश्नों के उत्तर देने के लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान के निदेशक डॉक्टर रणदीप गुलेरिया और मैक्स हॉस्पिटल। मास्क के बारे में आप क्या कहना चाहेंगे? जिन्हें है खांसी जुकाम उन्हें इस्तेमाल करना चाहिए, सभी लोग जो ऐसी जगहों पर सफर कर रहे हैं पब्लिक ट्रांसपोर्ट में सबको अभी तक जो डेटा है उसमें यही है कि जिनको खांसी जुकाम है वो मास्क लगाएं, उससे वो आगे इन्फेक्शन नहीं फैल पाएंगे। आम जो इंसान हेल्दी है जिसको कोई तकलीफ नहीं उसको मास्क लगाने की कोई जरूरत नहीं है। मास्क लगाने से कभी कभी नुकसान भी हो जाता है, क्योंकि अगर आपके हाथ में इन्फेक्शन और आपने मास्क लगाया है तो आप बार बार अपने मास्क को एडजस्ट करने के लिए अपना हाथ जो है अपने चेहरे पे लगाएंगे, और अगर आपका हाथ साफ नहीं है तो जब आप अपने मास्क को एडजस्ट करेंगे, बार बार टच करेंगे, तो उससे भी आपको इन्फेक्शन हो सकता है। इसलिए हेल्दी व्यक्ति को कोई मास्क लगाने की जरूरत नहीं है।